असलामुअलैकुम की हाल है? तो ठीक ठाक हो? किदा ठीक हो? और सुनाओ सेहत बीयत कम मेयर जनाब तुहानू दसीए वैल्डिंग किस तरह करी ते आर्गन का तो बकाया लव यू हो गया तो कमेंट लाइक तो सबसक्राइबर करके लाजमी जाना है। ये ढाडी मुहब्बत प्यार तो यह साड़ी मुहब्बत प्यार है। पीस अं ले लेना पीस नूं लाना इत्थे। यह साडा पीस बिल्कुल सीधा हो गया, यह देख सकते हो बिल्कुल सीधा हो गया, ना जोर इधर है ना इधर है। उस तो बाद जनाब यह साडे कोल वायर है, यह स्टील की वायर है तो जनाब ये माल काला नहीं होने लगा, ब्लैक नहीं होने लगा। तो हुण असीं तुहानूं वैल्डिंग करके विखाने यह साडे कोल टार्जर आर्गन वैल्डिंग तो यह जनाब असीं तुहानूं ला के विखाने लेयर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जनाब यह चैक कर सकते हो, माशाअल्लाह नज़दीक लियाओ, यह वेख सकते हो कि प्यारी कि VIP लेयर लगी है। इस तरह साइड घुमा के तो दूसरी साइड से इस तरह लेयर ला लेनी है। माशाअल्लाह लाजमी बोल फिर करो। उस तो बाद लाइक कमेंट फॉलो लाजमी करके जाया करो। यह ढाडी मुहब्बत प्यार का तामन का शुक्रिया। तो जनाब अगर किसी भाई ने भी काम कराना तो लोकेशन है साड़ी वजीराबाद 88 राइयां। किसी किस्म का भी काम वैल्डिंग फैबर का सोलर प्लेटा का गेट ग्रिल डोमैस्टिक पूरी